Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. My dear friends, we learn anatomy and physiology of respiratory organs. Today onwards, we are studying learning of pharmacology. Okay, first of all, we are learning from today drugs for cough and bronchial asthma. ओके पहले अपन ने रेस्पिरेटरी ट्रैक पढ़ा, रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा. अब अपन उस रेस्पिरेटरी ट्रैक के डिसऑर्डर्स को पढ़ने के बाद में अब उन रेस्पिरेटरी ट्रैक के जो डिसऑर्डर्स है उसमें मेडिसिन कैसे यूज होती है, ड्रग्स का फार्माकोलॉजी क्या होती है, उसको अपन स्टडी करते हैं. तो टुडे वी आर स्टार्टिंग ड्रग्स फॉर कफ एंड ब्रोंकियल अस्थमा, मीन्स विच आर द मेडिसिन विच आर यूज टू ट्रीट द कफ एंड अस्थमा. Okay, before learning of these drugs, we must know what is the meaning of cough. Actually, cough is a protective reflex mechanism. कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स मैकेनिज्म हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है. एंड द पर्पज ऑफ दिस कफिंग इज एक्सपेल्शन ऑफ रेस्पिरेटरी सिक्रेशन और फॉरेन पार्टिकल्स फ्रॉम आवर एयर पासेज ऑन रेस्पिरेटरी ट्रैक. एक्चुअली cough is a protective reflex mechanism and its purpose means object is to expulsion means respiratory tract से बाहर निकालना foreign particles को या फिर secretions को. That's why this cough is known as a protective reflex mechanism. क्योंकि कफ के थ्रू क्या होता है, कफिंग एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है. कफिंग मीन्स खांसना, जिसके थ्रू क्या होता है कि हम अपनी बॉडी से रेस्पिरेटरी ट्रैक से जो भी फॉरेन पार्टिकल्स है या फिर जो कि म्यूकस है, जो रेस्पिरेटरी सिक्रेशन होता है मीन्स म्यूकस होता है जिसको हम स्पुटम बोलते हैं, उसको बाहर निकालने में हेल्प करती है कफिंग प्रोसेसेस. ओके, नाउ कफ मे बी यूजफुल और यूजलेस. इन विच कंडीशन कफिंग यूजफुल और यूजलेस? जस्ट कफिंग इज यूजलेस इन केस ऑफ नॉन प्रोडक्टिव कफ. नॉन प्रोडक्टिव कफ मीन्स ड्राई कफ. सूखी खांसी में जो होता है तो कफिंग जो होता है तो यूजलेस होता है, मतलब इसका कोई यूज नहीं होता है. दैट्स वाई दिस यूज ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ शुड बी सप्रेस्ड बाय यूजिंग ऑफ एंटीटसिव ड्रग्स. एंटीटसिव ड्रग की हेल्प से इसको क्या किया जाता है, सप्रेस किया जाता है, क्योंकि वो क्या होता है, यूजलेस होता है, ड्राई कफ और नॉन प्रोडक्टिव कफ. Then cough is useful in case of productive cough. Productive cough means wet cough. जब गीली खांसी होती है तो कफिंग हमारे लिए यूजफुल होता है, क्योंकि जो गीली खांसी का से जो स्पुटम फॉर्मेशन होता है या फिर जो रेस्पिरेटरी सिक्रेशंस होता है वो हमारी बॉडी से एक्सपेल आउट होता है बाय द हेल्प ऑफ एक्सपेक्टोरेंट. ओके, नाउ ट्रीटमेंट ऑफ द कफ. Apart from the specific remedies like the antibiotics, the non-specific drugs are used to treat of the cough. Okay, एक specific remedies means antibiotic को छोड़कर जो non-specific drugs यूज की जाती है वो कौन सी है? That's are the pharyngeal demulcents, expectorant, antitussive and bronchodilators. Pharyngeal demulcent ideally soothe the respiratory tract or throat. Expectorant are used to expel or expectoration of the mucus means sputum. हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक से क्या होता है, स्पुटम को बाहर निकालने के में जो हेल्प करता है उन ड्रग को क्या बोलते हैं अपन, एक्सपेक्टोरेंट. एंड एंटीटसिव मीन्स विच सप्रेस द कफ रिफ्लेक्स इन केस ऑफ ड्राई कफ. ड्राई कफ में क्या होता है, हम एंटीटसिव को यूज करते हैं लाइक द डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, ठीक है, जो क्या करता है, जो यूजलेस कफ होता है उसको सप्रेस कर देता है. देन ब्रोंकोडायलेटर्स आइडियली डायलेट द ब्रोंकस. ओके, इन केस ऑफ आइडियली अस्थमा और सीओपीडी मींस एम्फेसिमा और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ठीक है. उस केस में क्या होता है, ब्रेथलेसनेस होता है, एयर एक्सचेंज इजीली नहीं होता, मींस ब्रीदिंग नहीं हो पाती है, तो उसमें क्या होता है, ब्रोंकोडायलेटर्स को यूज किया जाता है, जो क्या करता है, ब्रेथलेसनेस को रिड्यूस करता है बाय द डायलेटेशन ऑफ ब्रोंकस एंड हेल्प इन द इजी वेंटिलेशन मींस ब्रीदिंग. तो माय डियर फ्रेंड्स, इन सभी टॉपिक्स को अपन डिटेल में वन बाय वन पढ़ेंगे आगे. टुडे वी आर लर्निंग द pharyngeal demulcents. Let's start the pharyngeal demulcents. Ideally, pharyngeal demulcent is soothe the throat and reduce the afferent impulses from the inflamed or irritant mucosa, pharyngeal mucosa, thus provide the symptomatic relief in dry cough.
आइडियली क्या होता है, जो फेरेंजियल डिमल्सेंट्स होते हैं एक ऐसी मेडिसिनल मॉइटी होती है जो क्या करती है कि हमारा जो थ्रोट है उसको सूथ करती है, सूथिंग इफेक्ट करती है, एज वेल एज जो टसल इम्पल्सेस के जो अफ्रेन इम्पल्सेस होते हैं, अफ्रेन इम्पल्सेस जो होते हैं उसको वो रिड्यूस करते हैं। अफ्रेन इम्पल्सेस मीन्स जो भी इन्फ्लेम, जिसमें इन्फ्लामेशन है या फिर इरिटेशन हो रहा है हमारे फेरेंजियल मिकोसा में, वहाँ से जो अफ्रेन इम्पल्सेस हमारे ब्रेन के अंदर जाते हैं जहाँ से हमें कफिंग के इम्पल्सेस आते हैं, ओके, और हमें कफिंग होती है। तो क्या होता है कि ये अफ्रेन इम्पल्सेस क्या करते हैं कि इस अफ्रेन इम्पल्सेस को रिड्यूस कर देते हैं, मीन्स हमारी जो इन्फ्लेम मिकोसा है वहाँ से ब्रेन तक नहीं जाने देते, जिससे हमारी कफिंग रिड्यूस हो जाती है, हमें कफिंग ज़्यादा नहीं होती। इन केस ऑफ ड्राई कफ, ड्राई कफ मीन्स नॉन प्रोडक्टिव कफ जो कि यूजलेस होता है। ओके, द एग्जाम्पल ऑफ फेरेंजियल डिमल्सेंट्स विच आर यूज दैट्स आर द लोजेंजेस, cough drops, glycerin, linctuses as well as licorice is also used as a pharyngeal demulcents. These are the examples of lozenges like strepsils. Strepsils is the one example of lozenges. Then Vicks lozenges is also there. Okay. Then as well as cough drops are the examples like the in this photo. Okay, you know very well these cough drops are commonly used, that is the Vicks. Okay, so my dear friends, this was the very short informative video on the drugs for cough and bronchial asthma. Gradually we will learn one by one. In my last lecture we will learn the expectorant. I hope you are learning very well from my videos. Okay, then please like, share and subscribe my video. Thank you.